एक समय की बात है। एक पेड़ के नीचे बहुत सारी चींटियां रहती थी और उसी पेड़ के पास में एक टिड्डा रहता था। चींटियां बहुत मेहनती रहती है। वह सुबह से ही काम करना शुरू कर देती है। पास में ही एक खेत रहता है। खेत पर जाकर सभी चींटियां अनाज के दाने उठा उठा कर ला रही थी और इकट्ठा कर रही थी। बरसात का मौसम आने वाला था, इसीलिए चींटियां पहले से ही अपने और अपने बच्चों के लिए अनाज इकट्ठा करके रख रही थी। टिड्डा जो वहीं पास में पेड़ पर बैठा हुआ था, उन्हें इस तरह अनाज लाते हुए बार बार आना जाना करते हुए देख रहा था। टिड्डा चींटियों से बोलता है, अरे चींटी बहनों, क्यों इतनी मेहनत कर रही हो? सुबह से इधर से उधर आना जाना, इतना अनाज इकट्ठा करके क्या करोगी? इतनी छोटी सी तो हो, इतना खाओगी क्या? मुझे देखो, मैं तो आराम करता हूँ दिन भर। जब भूख लगती है तो इधर उधर से कहीं भी कुछ खा लेता हूँ। और ये चींटियों, चलो आओ मेरे साथ डांस करो। चींटियाँ टिड्डे की किसी भी बात पर ध्यान नहीं देती है और अपने काम में लगी रहती है। तभी एक चींटी टिड्डे से बोलती है, अरे टिड्डे भाई, बरसात आने वाली है। जब बरसात में तुम्हें खाना नहीं मिलेगा ना, तब समझ में आएगा। चलो अब हमारी मदद करवा दो अनाज उठाने में। कुछ अनाज तुम भी रख लेना, तुम्हें भी मिल जाएगा। मैं नहीं उठा सकता इतना अनाज। तुम्हारा काम है, तुम लोग करती रहो दिन भर। मैं तो ऐसे ही मजे में हूँ, नाच रहा हूँ, गा रहा हूँ। देखो कितना अच्छा मौसम है, मैं तो अभी डांस करूँगा। इसी तरह टिड्डा अपना पूरा समय नाचने और गाने में बिता देता है। उसे कल क्या होगा इसकी कोई चिंता नहीं रहती है। अनाज के दाने चींटियों से इतने भारी रहते हैं कि वे बड़ी मुश्किल से उन अनाज के दानों को उठा पाती है। एक चींटी अनाज के दानों का वजन सहन नहीं कर पाती और गिर जाती है। चींटी को गिरते हुए देखकर टिड्डा जोर से हंसता है। अरे मेरा पैर! अरे टिड्डे भाई, हंस क्या रहे हो? मेरी मदद करो, जरा मुझे उठा दो और ये अनाज उठा दो टिड्डे भाई। अरे तुम्हारा अनाज तो तुमसे भी ज़्यादा भारी है। तुम तो बहुत बहादुर हो। चलो उठो खुद ही अपने आप और अपना अनाज भी खुद ही उठाओ। मैं क्यों उठाऊं तुम्हारा अनाज? फिर चींटी अपने आप खड़ी होती है, अपना अनाज उठाती है और टिड्डे से बोलती है, टिड्डे भाई, जब तुम्हें बरसात में खाना नहीं मिलेगा ना, तब समझ में आएगा। फिर चींटी वहाँ से चली जाती है। टिड्डा फिर से अपने नाच गाने में अपने दिन बिताने लगता है। ऐसे ही दिन बीतने लगते हैं और एक दिन बहुत ज़ोरों से बारिश होती है। आसमान में काले घने बादल छा जाते हैं। बारिश से बचने के लिए टिड्डे को पेड़ों की पत्तियों के बीच में छिपना पड़ता है।
हवा इतनी तेज चलती है कि टिड्डे को ठंड लगने लगती है। तीन चार दिन लगातार बारिश होती है। टिड्डे को भूखे ही पत्तियों के बीच में छिप के बैठे रहना पड़ता है। इधर चींटियों को तो बरसात का कोई डर नहीं होता है, क्योंकि उन्होंने तो बरसात के पहले ही सारी तैयारियां करके रखी थी। चींटियां मज़े से अपना अनाज खाती रहती है। बहनों, हमने तो इतना अनाज इकट्ठा कर लिया है कि बरसात के बाद भी आराम से अनाज खा सकती है। टिड्डा जब चींटियों को आराम से रहते हुए देखता है तो उसे पछतावा होता है। टिड्डा सोचता है, चींटियां तो छोटी होकर भी इतनी समझदार निकली। मैंने भी अगर आगे का सोचा होता तो आज मैं भी आराम से रह रहा होता। वो सोचता है कि मैंने तो ये बात सोची ही नहीं कि बरसात में मेरे खाने पीने का क्या होगा। फिर टिड्डा पानी से बचते हुए चींटियों के पास आता है और बोलता है, अरे चींटी बहनों, तुम लोग तो बहुत होशियार हो, जो तुमने पहले से ही अनाज इकट्ठा करके रख लिया। मैं देखो 3-4 दिन से भूखा हूँ, कुछ भी खाने को नहीं मिला 4 दिन से। अरे टिड्डे भाई, तुम्हें तो नाच गाना पसंद है। जाओ, देखो कितना अच्छा मौसम है, नाचो गाओ मौज करो। अरे चींटी बहनों, खाली पेट क्या नाचूं गाऊं, अब तो मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है। बस ये पानी जल्दी से रुक जाए तो मैं कुछ जाके खाऊं। टिड्डे भाई, तुम चाहो तो हमारे अनाज में से कुछ अनाज ले सकते हो। नहीं चींटी बहनों, तुम लोग बहुत अच्छी हो। मैंने तुम्हारा इतना मजाक उड़ाया, इतना हंसा तुम पर, तब भी तुम मेरी मदद करने को तैयार हो। मुझे ही नहीं, हर किसी को तुमसे सीख लेनी चाहिए। अब धीरे धीरे बारिश बंद हो जाती है और टिड्डे को ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ जाती है कि हमें आने वाली परेशानियों से बचने के लिए पहले से ही तैयारी करके रखनी चाहिए। अब टिड्डा चींटियों को धन्यवाद देता है और अपने खाने की तलाश में निकल पड़ता है। अब तो चींटियाँ और टिड्डा बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं। कहाँ जा रही हो चींटी बहनों, अनाज लेने? हाँ टिड्डे भाई, चलोगे हमारे साथ? हाँ हाँ चलो, मैं भी ज़रूर चलूँगा। हमें हमेशा कल की तैयारी करके रखना चाहिए ताकि हम परेशानियों से बचे रहें।